हेलो गाइस एंड वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल मोबाइल हेल्पर। आज के वीडियो में बात करने वाले BY 300 5G के फ़ोन वॉल्यूम प्रॉब्लम सोल्व कैसे करेंगे। जैसे आपकी वो मोबाइल का आवाज़ जो है कम आ रही है, अगर उसको बढ़ाना चाहते हो तो कैसे बढ़ाओगे, इस वीडियो में लाइव करूँ बताएंगे। सबसे पहले फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना। जिसे ओपन करते हो तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस शो होता है। ऊपर थोड़ा आपको स्क्रॉल करना है, यहाँ साउंड एंड वॉल्यूम का ऑप्शन देखने को मिलता है, तो इस पर आपको क्लिक करना। इस चीज़ पर क्लिक करते हो तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस शो हो जाता है। इसके बाद यहाँ पे देखने को मिलेगा, नीचे देखने को मिलता है ये ऑप्शन। नीचे ध्यान दीजिए, ये ऑप्शन को ऑन कर दोगे तो यहाँ पे 150% वॉल्यूम बढ़ेगा। मैं पहले आपको यहाँ पे फिलहाल बंद करके दिखा देता हूँ। 100% वॉल्यूम यहाँ से आवाज़ जो बढ़ रहा है, इसको जिसे ऑन करते हो तो यहाँ पे 150% का हो जाता है। इसके बाद ऊपर 4 प्रकार के देखने को मिलती है, जिसमें आवाज़ आपको कम लगता है तो यहाँ से बढ़ा सकते हो और कम भी कर सकते हो। अगर हमारी वीडियो यूजफुल लगे तो लाइक